नमस्कार, आप देख रहे हैं नेशन न्यूज़। बीती रात से औद्योगिक क्षेत्र नालागढ़ में हो रही तेज बारिश एक बार फिर शहरवासियों पर कहर बनकर बरसी है। इसी के चलते नालागढ़ के वार्ड नंबर 3 के साथ लगते नाले का पानी बढ़ने के कारण नाले ने रुख शहर की ओर बदल गया और शहरवासियों के घरों में जहां भारी मात्रा में बारिश का पानी भर गया, वहीं नाले के साथ सड़क किनारे खड़ी 4 गाड़ियां और एक स्कूटी नाले में बह गई। इस बारे में स्थानीय लोगों ने जब हमने बात की तो उनका कहना है कि नगर परिषद नालागढ़ के ठेकेदार द्वारा नाले पर पुल बनाने का निर्माण कार्य चल रहा है। शहरवासियों ने उसे कहा था कि टेम्पररी पुल बना दे, लेकिन ठेकेदार ने लापरवाही बरतते हुए टेम्पररी पुल तो बना दिया परंतु रैंप नहीं बनाया, जिसके चलते लोगों को अपनी गाड़ियां नाले के साथ किनारे पर खड़नी पड़ी और नाले में जल स्तर बढ़ने के कारण 4 गाड़ियां और एक स्कूटी नाले में बह गई और शहरवासियों को लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। मेरा नाम प्रत्यंचा जामवाल शर्मा है। मैं यहाँ पे रहती हूँ, ये मेरा घर है। एजुकेशन कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर जॉब कर रही हूँ। मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी कि ये जो इतना नुकसान हुआ है, जैसे कि आप देख रहे हैं सामने इतनी बाढ़ आई है, इसमें हमारा प्रशासन और ठेकेदार अजय ठाकुर जो यहाँ पे काम कर रहे हैं, उनकी वजह से हमारा लाखों का नुकसान हुआ है। यहाँ पे हमारी गाड़ी, हमारे यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पुली बनी हुई है, पर हमने उनको बोला था कि इस पुली में आप हमें टेम्परेरी रैंप बना दीजिए ताकि हमारी गाड़ी, हमारा स्कूटर अंदर आ सके। पर मेरे बार बार कहने के बावजूद 8 तारीख को ये पुली बन के तैयार थी, आज 18 तारीख है। 10 दिन में भी उन्होंने हमें टेम्परेरी रैंप नहीं बना के दिया। अगर वो रैंप बना होता, हमारी गाड़ी और हमारा स्कूटर घर के अंदर होता और वो बच जाता। हमारी गाड़ी की कीमत जो कि सेलेरियो ZX है लगभग 5 से 5.5 लाख है और मेरी स्कूटी जिसकी कीमत लगभग 50,000 है, उन दोनों का बिल्कुल नुकसान हो चुका है, बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं गाड़ियाँ। इसके अलावा हमारे परिवार की, हमारे कुटुंब की 2 और गाड़ियाँ हैं जिनका भरपूर नुकसान हुआ है। एक गाड़ी आप पानी में देख सकते हैं, एक गाड़ी आपको वीडियो बनाते हुए पीछे दिखाई देगी, ये भी हमारे ही परिवार की गाड़ी है। कुल मिला के 10 से 15 लाख का नुकसान हुआ है। ये सब गाड़ियाँ हमारे अंदर खड़ी होती थी, पर एक मिट्टी का रैंप ना बनाने की वजह से हमारा 15 लाख का नुकसान हुआ है। मैं चाहती हूँ प्रशासन से, ठेकेदार से, जो भी इन चीज़ों के लिए जिम्मेदार हैं, हमें इस नुकसान की भरपाई की जाए। ये जी ऐसे है, ये पुली बन रही थी ना यहाँ पे, तो ठेकेदार को हमने बोला हुआ था कि यहाँ पे रैंप बना दो, आपको पानी आता है, हम अंदर गाड़ियाँ खड़ी कर लेंगे। क्योंकि पुली बनाने की वजह से हमने गाड़ियाँ बाहर लगा दी, तो इतना पानी आया, अब रैंप होता तो गाड़ियाँ बच जाती, अंदर लगा लेती। तो गाड़ी तो आपकी पूरी टोटल लॉस हो गई है? लॉस हो गई, पर ठेकेदार ही है। कौन है ठेकेदार, क्या नाम है ठेकेदार का नाम तो पता नहीं। अजय ठाकुर। अजय ठाकुर। ये नालागढ़ नगर परिषद की तरफ से लगा रहे हैं? हाँ जी। तो पानी आने का क्या कारण है, आपको क्या लगता है कि कोई बादल फटा है या क्या है? लगता तो ऐसे है जैसे बादल फटा हो। तो आपने पहले कभी ऐसा देखा है कि भाई ऐसा पहले कभी नहीं देखा, पहली बार? पहली बार। तो वार्ड नंबर 8 है ये। तो क्या हुआ, ये इतना पानी आने काफ़ी तबाही मची गई है? ये पानी तो देखो नेचुरल है, सब कुछ ही वो आ गया, ऊपर से पानी आ गया। और ये पुली बने को काफ़ी टाइम हो गया। अब इसमें हम ठेकेदार को कई दिन से बोल रहे हैं कि इस पर रैंप बना दो, हमारी गाड़ियाँ सब अंदर चले जाएंगी। क्योंकि जैसे बारिश आती है सारी गाड़ियाँ हम अंदर कर देते हैं, तो चलो बचाव हो जाता है। अब इतने दिन से उसको बोल रहे कि इसको रैंप बना दो, पर उन्होंने रैंप बनाने पर कोई ध्यान नहीं दिया। कितने दिनों से काम लगा हुआ है? काम तो काफ़ी दिनों से लगा हुआ है, ये पुली का काम लगा हुआ है, ऊपर का फ्लाईओवर का। हाँ। तो इसी के चक्कर में पहले उन्होंने वहाँ वाली पुली तोड़ दी, तो इसको बनाने में इतना टाइम लगा दिया। अब ये बनी है, इसको कई दिन से बोल रहे हैं। इवन कि मेरा बच्चा जब स्कूल जाता है, एक दिन पानी आ गया, उसको भी स्कूल और मैडम कॉलेज जाते हैं, उनको भी कॉलेज मिस करना पड़ा पानी के चक्कर में। टेम्परेरी रास्ता भी नहीं था पहले इसमें। अभी ये पुली बनी है और पुली पे रैंप के लिए हम कई दिन से बोल रहे हैं कि रैंप बना दो, हमारी गाड़ियाँ अंदर चली जाएंगी। तो एक मेरी गाड़ी है, 2 मेरे चाचा जी की गाड़ियाँ हैं, टोटल लॉस गाड़ियाँ हो गई हैं। 10-10, 5-5 लाख की गाड़ियाँ सारी बिल्कुल लॉस हो चुकी हैं। ये अगर रैंप बना होता, सारी गाड़ियाँ हमारे अंदर चली जाती और कुछ बचाव हो जाता। नेशन न्यूज़ के लिए नालागढ़ ब्यूरो मोहम्मद रफ़ी की रिपोर्ट।